आज मैं अपने एक मिनी पेंटिंग का जंबो वर्जन बनाने वाली हूँ। सोचा तो था कलर्स को डायरेक्टली यूज करके टाइम सेव करूंगी, पर जब आप जल्दी में हो तब पूरी कायनात मिलके काम डिले करवाती है। एनीवेज, थोड़ी गधा मजदूरी के बाद फाइनली मुझे अपना मनपसंद बैकग्राउंड मिल ही गया। लेकिन सनसेट वाले स्काई में सूरज भी तो होना चाहिए ना। और जीवन का असली मजा तब है जब ऐसा सनसेट किसी सुंदर सी बीच पर देखने को मिले, क्योंकि पानी में पड़ने वाली सूरज की रोशनी एक सनसेट को कई गुना सुंदर बना देती है। और असली ऐश तो उन पंछियों की है जो ये नजारा हर